फहद क्या कर रहे हो? आज 27 जनवरी 2024। क्या कर रहे फहद? लेके जा रहे हो? ठीक है ले जाओ। ए बाबू मुंह मत लगाना, ठीक है? हाथ मुंह में मत डालना बेटा। तुम मेरे प्यारे बेटे हो ना। इधर ताको। ए फहद इधर ताको, इधर देखो फहद, इधर देखो।